फ्रेंड्स, आज मैं आपसे नेचर्स लैक्टो ब्लीच का रिव्यू शेयर कर रही हूँ। ये ब्लीच आपको इंस्टेंट फेयरनेस देती है और आपकी स्किन को क्लीन एंड क्लियर बनाती है। ये है नेचर्स की ब्लीच, लैक्टो ब्लीच। ये विदाउट एक्टिवेटर ये ब्लीच है। अगर आपको कहीं बाहर जाना है और आपके पास ब्लीच लगाने का टाइम नहीं है तो आप इस ब्लीच को डेफिनेटली ट्राई कीजिए। इसको यूज़ से आपके फेस पे ग्लो आएगा और आपकी स्किन से जो भी टैनिंग होगी वो रिमूव हो जाएगी। ये ब्लीच बहुत ही अच्छी है, मैंने भी इसे यूज़ की है। ये देख सकते हैं आप, इसमें सिर्फ इतना सा प्रोडक्ट बचा हुआ है। आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर करिए।